Hello students, today we are here to discuss one of the chapter of our Indian Economic Development class 12, that is rural development. The very first word that comes in our mind is what is development. So development is different for different peoples. In rural areas, the people have different aspects of life. For example, a development for a rickshaw puller may be that he gets a nice rickshaw or electronics rickshaw run by electricity. So in rural areas, mostly the 80% of the population of India is of rural area. So for them, development means getting good facilities of irrigation facilities, getting good facilities of road, better yield, etc. So here in this chapter, we will discuss rural development. So now what is rural area? Where the people are engaged in primary industries in the sense that they produce things directly for the first time in the cooperation with nature. So here you can see that they are engaged directly with nature in rural areas. Now we will discuss special features and realities of rural communications. Rural areas kya hota hai? Rural areas separated place away from the influence of cities. Shaharon se thoda bahar hote hain. And here in such case, we see that such areas are distinct from more intensively settled plants. ये काफी दूर होते हैं शहरों से और सब area urban areas थोड़े छोटे शहरों से भी and also from unsettled lands. Rural areas have an agriculture character. वहाँ ज़्यादातर खेती होती है. Through many rural areas are categorized by an economy based on cottage industries. ज़्यादातर वहाँ cottage industries होती है या mining होती है या oil and gas exploration या tourism, इस तरह के काम होते हैं जो rural areas में किए जाते हैं. So गांव में जो लोग रहते हैं, the group of people with the common characteristics of interest living together in a village. अब rural community होती है, उसमें population थोड़ी कम होती है, density कम होती है. Villages में कुछ institutions होते हैं, जैसे community wise, region wise, agriculture wise. लाइफ कैसी होती है आप पिक्चर में देख सकते हैं. ग्रामीण इलाके की जो लाइफ होती है वो मिजरेबल होती है काफी. गवर्नमेंट सर्विसेज, लॉ एनफोर्समेंट, स्कूल्स, फायर डिपार्टमेंट्स, लाइब्रेरी, डिस्टेंस काफी दूर होती है, स्कोप कम होता है इनका, पब्लिक ट्रांसपोर्ट केवल होता है. और रूरल एरियाज में रूरल डेवलपमेंट से क्या मतलब है? रूरल डेवलपमेंट एक स्ट्रेटेजी है डिजाइन टू इम्प्रूव द इकोनॉमिक एंड सोशल लाइफ ऑफ रूरल पीपल. जो ग्रामीण लोग हैं उनकी लाइफ स्टाइल को बेटर करने के लिए जो भी स्टेप्स उठाई जाती हैं वो रूरल डेवलपमेंट है. एक प्रोसेस है जिसका मेन एम है कि किसी भी तरीके से इम्प्रूव किया जाए उन लोगों को जो गाँव में रहते हैं. रूरल डेवलपमेंट इज ऑल अबाउट ब्रिंगिंग पीपल चेंज among rural community. तो जो rural community है उनकी life को better बनाने के लिए steps उठाए जाते हैं. इस तरह से आप देखेंगे कि जो rural area है उसमें कैसे वो progress कर सकते हैं, traditionally कैसे वो betterment कर सकते हैं, इन सब चीजों पे ध्यान दिया जाता है. रूरल डेवलपमेंट क्या है? रूरल डेवलपमेंट एक प्रोसेस है जिसमें एफर्ट्स लिए जाते हैं गवर्नमेंट के द्वारा, अथॉरिटीज के द्वारा, उनकी इकोनॉमिक कंडीशंस, सोशल कंडीशंस, कल्चर कंडीशंस, कम्युनिटीज की, उनको लाइफ को बेटर करने के लिए, ताकि वो भी देश के डेवलपमेंट में काम आ सके. सो डेवलपमेंट रूरल एरियाज में है क्या है? इकोनॉमी हो गई, इंफ्रास्ट्रक्चर, टेक्नोलॉजी, एजुकेशन, ये पांच सेक्टर्स हैं जिन पर काम किया जा सकता है और रूरल एरियाज को बेटर किया जा सकता है. रूरल ऑब्जेक्टिव्स, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है रूरल डेवलपमेंट का?
to develop in farms, homes, public services and village community, bring improvement in producing soft crops and animals, living conditions, to improve health and education conditions, etc., improvement of the rural people, improve villagers with their own efforts, to improve village communications. इसके अलावा हमें बनाने की बात अगर करनी है तो क्या करना है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना है, पब्लिक सर्विसेज, कम्युनिकेशन, वो इम्प्रूव कैसे किया जाएगा, हेल्थ, एजुकेशन और लिविंग कंडीशंस, और वर्क इनकम के लिए उनके लिए एम्प्लॉयमेंट लाया जाए, फार्म्स, स्टोरेज फैसिलिटीज, इकोनॉमिक एक्टिविटीज नई नई उनके लिए लाई जाए. प्रॉब्लम्स क्या है रूरल एरियाज में, लोगों से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, दे आर अनएजुकेटेड, एग्रीकल्चर से रिलेटेड प्रॉब्लम है, इंफ्रास्ट्रक्चर से, पैसे से, लोन वगैरह की फैसिलिटीज, सोशल और कल्चरल प्रॉब्लम्स है उनकी सभी की अलग अलग, लीडरशिप की कोई आगे आने नहीं चाहता बिकॉज ऑफ एजुकेशन और इलिटरेसी, एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम्स है, कौन एडमिनिस्टर करेगा क्योंकि ग्रामीण इलाकों में इंटीरियर पार्ट में होता है वो, ट्रेडिशनल वे ऑफ थिंकिंग, उनकी सोचने का रीजन क्या है क्योंकि जो सोचते हैं वो ट्रेडिशनली सोचते हैं, अंडरस्टैंडिंग थोड़ी कम होती है, एजुकेशन कम है, साइकोलॉजी वाइज साइंटिफिक ओरिएंटेशन नहीं सोचते हैं, कॉन्फिडेंस की कमी होती है, अवेयरनेस नहीं है, एजुकेशन का लेवल कम है, और जो एग्रीकल्चर से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है उनकी, जैसे कि अवेयरनेस, नॉलेज, स्किल्स एंड एटीट्यूड, इनपुट्स की फैसिलिटीज नहीं है, मार्केटिंग फैसिलिटीज नहीं है, इनसफिशियंट एक्सटेंशन स्टाफ एंड सर्विसेज, वहाँ लेबर इतनी नहीं मिलती है, मल्टी डायमेंशनल टास्क टू एक्सटेंशन पर्सनल, स्मॉल साइज ऑफ लैंड होल्डिंग, लास्ट चैप्टर में हमने पढ़ा भी था कि स्मॉल एंड फ्रेगमेंटेड लैंड होल्डिंग होती है, स्मॉल साइज ऑफ लैंड होल्डिंग, डिविजन ऑफ लैंड, लैंड जो है डिवाइडेड है छोटे पीसेज में, इंफ्रास्ट्रक्चर की प्रॉब्लम कहें, वाटर, इलेक्ट्रिसिटी, ट्रांसपोर्ट, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस नहीं है, कम्युनिकेशन नहीं है, हेल्थ, एम्प्लॉयमेंट, इन सब की प्रॉब्लम्स उनके सामने आती है. इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स, अनफेवरेबल इकोनॉमिक कंडीशंस, टू अडॉप्ट हाई कॉस्ट टेक्नोलॉजी नहीं अडॉप्ट कर सकते बिकॉज देयर इनकम इज लो. इस तरह से हाईली प्रिविलेज्ड इंडस्ट्रीज हैं, इंडस्ट्रीज इतनी नहीं होती हैं, इंडस्ट्रीज नहीं जा सकते, लीडरशिप की कमी है, सेल्फ इंटरेस्ट की कमी है, पॉलिटिकल वाइज भी बायस्ड है वहां पर राजनीति जो होती है, एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम में पॉलिटिकल इंटरफेरेंस ज्यादा रहता है, मोटिवेशन की कमी है और इंटरेस्ट की कमी है, विलेजर्स अनविलिंग है बाहर जाने के लिए, नहीं चाहते, इम्प्रॉपर यूटिलाइजेशन ऑफ बजट, बजट को सही तरीके से गवर्नमेंट इम्प्लीमेंट नहीं कर पाती है, नो प्रॉपर मॉनिटरिंग ऑफ प्रोग्राम्स एंड लैक ऑफ इम्प्लीमेंटेशन, ये सारी प्रॉब्लम्स हैं. क्या क्या किया जा सकता है अगर हम देखें तो, हम रूरल एरियाज को हम इनके एग्रीकल्चर ग्रोथ ला सकते हैं, इकोनॉमिक कंडीशन, बैंकिंग फैसिलिटीज, फेयर वेजेस मिले उनको, उनके घर बने, उनकी पब्लिक हेल्थ फैसिलिटीज मिले, एजुकेशन मिले, लिटरेसी, कम्युनिकेशंस, और ये नेसेसिटी है हमारे देश की. रूरल डेवलपमेंट बिकॉज टू डेवलप लिविंग स्टैंडर्ड ऑफ रूरल मास, डेवलप रूरल यूथ, चिल्ड्रंस एंड वीमेन, टू डेवलप एंड पावर ह्यूमन रिसोर्सेज इन रूरल एरियाज, टू सॉल्व द प्रॉब्लम फेस्ड बाय रूरल मास, ऑल दीज आर द प्रॉब्लम्स व्हिच आर टू बी फेस्ड, इंफ्रास्ट्रक्चर्स टू बी डेवलप, रूरल इंस्टीट्यूशन लाइक पंचायत, कोऑपरेटिव, पोस्ट, बैंकिंग, क्रेडिट फैसिलिटीज, दीज आर टू बी डेवलप. We can also develop rural industries through development of handicrafts, small-scale industries, villages industries, rural crafts, cottage industries, and other related economic operations. To develop agriculture, animal husbandry, we can develop these areas. We can also help them by restoring uncultivated land, providing irrigation facilities, motivating farmers to adopt improved seeds, fertilizers, then practice of crop cultivations like mixed cropping and other methods can be implemented, to develop entertainment and recreational facilities in rural areas so that income can be generated. We can also help them by increasing the leadership quality of rural areas. Marketing facilities can be made better so that they can get good price, fair price of their goods. We can also minimize the gap between the urban and rural facilities which they are getting. They can to improve rural public participation in the development of state and national as a whole, employment facilities, sustainable development can be adopted, organic farming can be adopted. We can empower them
eliminate rural poverty in this way. And so in this whole topic, we have discussed the rural areas, rural community, their features, life of the rural people, rural development, objectives, the problems that they are facing.